अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं सब दोस्त। मैं आप सबका मेज़बान वारिस अली बात कर रहा हूं। माशाल्लाह आज ये मोहम्मदपुर मंडी लगी हुई है। ये आप देख सकते हैं मोहम्मदपुर की मंडी है। आज जो तारीख़ है वो 3 तारीख़ दूसरा महीना सन 2020 है। माशाल्लाह ये प्योर राजनपुरी खड़े हैं। इनकी जो एज है वो 7 महीने है। ये 6 दाने हैं टोटल। माशाल्लाह खूबसूरत और अच्छी क्वालिटी वाले हैं। गुलाबी नोज़ गुलाबी कानों में है माशाल्लाह, आप चेक कर सकते हैं। कुल टोटल 6 दाने हैं। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। इनकी जो प्राइस है वो आपको प्राइस जो इनकी है वो 20-20 हज़ार रुपये है। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। जिस भाई को भी चाहिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 034714815337। अगर कोई भाई मेरे फार्म पे भी आना चाहता है तो ज़रूर आ सकता है, मुझसे रब्ता कर लें। इंशाल्लाह अपने फार्म का माल भी दिखाऊंगा। अगर पसंद नहीं आएगा तो आपको मंडी का विज़िट भी कराऊंगा इंशाल्लाह। ये कुल टोटल 7 दाने हैं। 7 दाने कुल टोटल है माशाल्लाह। इनकी जो प्राइस है 20-20 हज़ार रुपये और मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह जितनी मुझसे होगी आपको मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। 7 महीने एज है इनकी, इसी कुर्बानी के लिए माशाल्लाह अच्छी चीज़ें हैं माशाल्लाह। ये भी देखें, ये भी राजनपुरी हैं, प्योर 7 दाने हैं माशाल्लाह, आप चेक कर सकते हैं इनको। गुलाबी नोज़ और गुलाबी कानों में कुल टोटल ये 7 दाने। ये भी अभी खीरे बच्चे हैं माशाल्लाह। इनकी जो एज है वो 8 महीने है। ये भी जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें इंशाल्लाह। इनकी भी मुनासिब प्राइस करेंगे। इनकी जो प्राइस है वो 27 हज़ार रुपये, मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। एक दाना ये भी है, ये भी आपको इसी प्राइस में मिलेगा माशाल्लाह। ये कुल टोटल 8 दाने हैं, पहले 7 थे, एक अभी आए, 8 दाने हैं ये माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। इनका 27 हज़ार प्राइस है, 27 हज़ार है। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह। ये कुल टोटल अब 8 दाने हैं, 8 पहले 7 थे, एक अभी आया है। दांतों में खीरे बच्चे हैं, ये इसी कुर्बानी के लिए हैं, इसी कुर्बानी पर तैयार होने वाले बच्चे हैं। ये खीरे बच्चे हैं माशाल्लाह। 27 हज़ार प्राइस है। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूंगा जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह माशाल्लाह। 8 दाने ये भी हैं, ये भी प्योर राजनपुरी में माशाल्लाह खीरे बच्चे हैं। एक इनमें अबलक है, ये वाला पहले वाला अबलक है, ये भी खीरा बच्चा है। इनकी जो एज है वो 10 महीने है। ये भी जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता करें। इनकी भी जो प्राइस है वो 32 हज़ार रुपये, मज़ीद भी कमी पेशी करा दूंगा जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह। ये कुल टोटल 8 दाने हैं, 8। इनमें ये एक वाला ये अबलक है माशाल्लाह, प्योर चीज़ है राजनपुरी अबलक है ये। बाकी जो 7 हैं वो राजनपुरी हैं वाइट वाले। ये एक अबलक है माशाल्लाह, खीरा बच्चा है। इसकी जो एज है इसकी 11 महीने एज है। और ये जो वाइट वाले खड़े हैं इनकी 10 महीने एज है। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मज़ीद भी कमी पेशी करा दूंगा। जिसको भी चाहिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए। ये इसी कुर्बानी के लिए तैयार है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें हैं ये, आप देख सकते हैं। नकोड़ भी अच्छा है इनका, नकोड़ भी चेक कराता हूँ आपको। ये देखें खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। वाइट आँखें, लंबे लंबे कान हैं इनके, गुलाबी नोज़ गुलाबी कानों में है माशाल्लाह। ये पहले वाला अबलक में है और जो 7 दाने हैं वो प्योर राजनपुरी वाइट वाले। ये देखें माशाल्लाह। एक चीज़ ये भी है, प्योर अबलक में है माशाल्लाह। गुलाबी होंठ और गुलाबी कानों में झालर भी आप चेक कर सकते हैं। खूबसूरत ब्रांड है इसका माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है, प्योर अबलक में है। दूसरी साइड भी दिखाता हूँ आपको। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। इसकी जो एज है वो 6 महीने है, 5.5 से 6 महीने एज है। और इसकी जो प्राइस है आपको वो मुनासिब करूँगा माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है ये, आप चेक कर सकते हैं। इसकी जो प्राइस है वो है 26 हज़ार रुपये, 26 हज़ार इसकी प्राइस है। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा। जिस भाई को भी चाहिए मुझे स्क्रीनशॉट करके भेज दें इंशाल्लाह। अगर मेरे पास होगी तो मैं आपको बता दूँगा, अगर सेल होगी तो वो भी आपको बता दूँगा। बहुत ही प्यारी खूबसूरत चीज़ है। ये भी इसी कुर्बानी के लिए तैयार होगा माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह ज़रूर मिल जाएगा। अगर मेरे पास होगा, नहीं होगा तो मैं आपको बता दूंगा कि सेल हो गया।